لله مسجود انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا اهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل واضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل صدق الله العظيم یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 77 ہے جو بھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ سے مخاطب کے فرمانے اہل کتاب اپنے دین میں ناحق غلو مت کرو. لا تغلو فی دینکم غیر الحق. اے اہل کتاب تم اپنے دین میں ناحق غلو مت کرو. ولا تتبعوا اہوا قوم قد ضلوا من قبل. اور ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کرو جو تم سے پہلے گمراہ ہو چکے. وَأَزَلُّ كَثِيرًا. بہت سے لوگ گمراہ کر دیا. وَزَلُّ عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ. اور صحیح راستے سے بھٹک گئے. یہ سورہ مائدہ کی آیت اور اسی مضمون کی تقریباً یہی آیت دوسرے الفاظ میں سورہ نساء میں آئی ہے. وہاں بھی اللہ تعالیٰ اہل کتاب سے مخاطب ہے. یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا الا اللہ الا الحق. اہل کتاب دین میں غلو مت کرو. اللہ کے تعلق سے کوئی غلط بات مت کہو. ولا تقولوا الا اللہ الا الحق کے سوا اللہ کے تعلق سے کوئی بات غلط نہ کرو. انما المسیح عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ کلمت القاہ مریم وروح من. مسیح عیسیٰ مریم کے بیٹے تھے. ایک اللہ کے کلمے سے پیدا ہوئے تھے. اللہ نے اپنی طرف سے روح ان کی طرف پھونکی تھی. فآمنوا باللہ ورسلی. بس اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ. ولا تقولوا ثلاثا. یہ نہ کہو کہ خدا تین ہیں. انتو خیر لکم. اس طرح سے غلط عقیدہ چھوڑو. یہی تمہارے حق میں بہتر ہے. انما اللہ الہ واحد. اللہ تعالیٰ تو اکیلا ہے. اس کا کوئی شریک نہیں ہے. سبحانہ ان یکول الہد. اللہ تعالیٰ پاک ہے کہ اس کی کوئی اولاد ہو. لہو ما فی السماوات ما فی الارض. زمین آسمان کی ساری چیزوں کا مالک ہوئی ہے. کسی کو بیٹا بنانے سے کیا ضرورت پڑی. وکفا باللہ وکیلا. اللہ تعالیٰ ہی سارے کام بنانے کے لیے کافی ہے. تو ان دونوں آتوں کے اندر جس بات سے سختی سے منع کیا گیا ہے وہ غلو فی الدین ہے. لا تغلو فی دینکم. اہل کتاب کتاب تو ان سے ہے. اہل کتاب سے تو جو امتیں گمراہ ہو گئیں گمراہ ہونے کا ایک اہم سبب جو ہے غلو فی الدین ہے. دین کے اندر جو ہے زیادتی کرنا. غلو کیا ہے؟ عربی لفظ ہے. تو غلو کا جو معنی بیان کیا گیا ہے تجاوز الحد حد الحق. جو لمٹ اللہ نے مقرر کی ہے شریعت نے جو حد مقرر کی اس سے بڑھ جانا. اللہ کے وسلم جو ہے آخری حج میں تھے تو ابن عباس سے کہا تھا تم ذرا رمی جمار کرنے کے لیے کنکریاں مارتے ہیں. تین شیطان ہیں وہاں کنکریاں ماری جاتی ہیں. اس کو رمی جمار کہتے ہیں. تو کنکریاں لے کر آؤ. تو وہ کنکریاں جو ہے کھجور کا جو گٹلی ہوتی ہے اس سائز کے لے کر آئے. اپنے بہت بڑا صحیح کنکریاں لے کر آئے. پھر اللہ کے فرماتے ہیں ایاکم الغلو. تم دین میں غلو کرنے سے بچو. انما حلق من کان قبل غلو فی دینہم. تم دین میں غلو کرنے سے بچو کہ تم سے پہلی قومیں غلو کرنے سے جو کرنے کی وجہ سے برباد ہو صحیح راستے سے بھٹک گئے. تو اب دیکھیں جو سائز کی کنکریاں ہیں کوئی بڑے بڑے پتھر بھی مار سکتا ہے نا. بڑے بڑے پتھر مارنا شیطان کو مارنا جوتے مارنا ہے. شاید آپ نے دیکھا کچھ لوگ بیلا تک لوگ بڑے بڑے پتھروں سے لوگ جوتے مار رہے ہیں. یاد سے بڑھنا. تو غلو عقائد کے اندر بھی ہوتا ہے اعمال کے اندر بھی ہوتا ہے. غلو جو ہے غلو شریعت نے جو حد مقرر کی اس سے بڑھ جانا.
तो यहाँ अहले किताब की जो गुमराही है, अहले किताब की जो गुमराही है उनको अल्लाह ताला मुखातिब करेंगे, तुम दिन में गुलू मत करो। तो अल्लाह फिर करेंगे जो है तुमसे पहले कौमें, इन्नमा हलक मन कान कबलकुम गुलू फी दीनहिम इयाकुमुल गुलू, तुम गुलू करने से बचो कि तुमसे पहले जो कौमें थी वो गुलू करके हिलाक हो गई। हिलाक लिखा लग, हिलाक हो गई, वो बर्बाद हो गई, दीन से दीन से हट गई। तो दीन जो है हुदूद का नाम है, हुयूद का नाम है, हर एक के हुदूद, मगर ये करना इस तरह से करना है, ये इस तरह से करना है। एक साहब ही देखते हैं कि उनके बच्चा दुआ कर रहा है कि अल्लाह तो मुझे जन्नत में जो दाहिनी तरफ का सफ़ेद महल है वो दे। कहे बेटे दुआ में गुलू मत कर। मैंने अल्लाह को सुना कि कुछ लोग मेरी उम्मत के अंदर दुआ के अंदर और तहारत के अंदर गुलू करेंगे, तीन बार धोना है बस, उसको इतना नहीं हो रहा कि तीन बार धोने से धो रहा है इतना धो रहा है, बस लोगों को हम लग जाता है, 10 बार धोते भी पाक नहीं होता, 10 बार भी धोएगा तो उसको पाक नहीं होता। तो शरीयत ने हर चीज़ के हुदूद मुकर कर रखे हैं, उस हुदूद से क्रॉस कर जाना गुलू, इस तरह हरेक का मकाम मुकर किया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम, अल्लाह के बंदे और रसूल हैं आप, उनको क्या कर दिया लोगों ने, देख रहे जो सिफात अल्लाह की है वो सिफात उनके अंदर जो है बस सारी खुशियाँ होती हैं, जो सिफात अल्लाह की उनके अंदर लाज आलिमुल गैब शहादत, अल्लाह था बस बस काले बैठने का। साहब आए अल्लाह गैब था, नहीं था, अगर कौन बोल रहे हैं क्या अल्लाह के बराबर था, क्या सवाल है वो, आलिमुल गैब का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल किया गया है, क्या अल्लाह के लिए इस्तेमाल किया गया, जरा ठंडली से गौर करने की बात, ये अकीदे की बात है, क्या अल्लाह के रसूल आलिमुल गैब शहादत थे, ये लफ्ज़ अल्लाह के लिए इस्तेमाल किया गया क्या, आलिमुल गैब शहादत तो अल्लाह की ज़ात है, तमाम इल्म, इल्म कुल्ली, इल्म ज़ाती, अब समझाने के लिए सब अल्फाज इस्तेमाल किए, इल्म कुल्ली तमाम इल्म अल्लाह ताला, अल्लाह का इल्म ज़ाती है, अगर वैसे अल्लाह के रसूल को सारा इल्म होता तो वही लाने की जरूरत क्या थी, बोलो भाई सवाल याद आना, जिन सलाम वही लाते रहे, 23 साल वही आती रही, उन्होंने आते बोलते रहे मैं सब जानता हूँ, तुम क्या लेके आए वही जला, मामला खत्म हो जाता नहीं। तो मालूम हुआ कि अल्लाह का ज़ाती इल्म है, अल्लाह के रसूल को जो है जो इल्म दिया गया अल्लाह की तरफ से दिया गया, गैब की बातें भी जो अल्लाह ताला ने बयान की वो आपको मालूम है, आपका इल्म ज़ाती नहीं था। कई बातें आप देखिए, अरे आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा पर लोगों ने इल्ज़ाम लगाया, अल्लाह के लोग परेशान रहे क्या करना चाहिए क्या करना चाहिए, वही आई जब जो है वही सुना दिया आपने, एक दोनों बेशुमार वाक़ियात, यहूद के उलमा जो है वो आके उनको कहे अहले कुरैश को कहा कि तुम जाके सवालात पूछो, सवालात असहाब कहफ कौन थे, वो 7 नौजवान जो चले गए थे उनका क्या किस्सा है, रूह की हकीकत क्या है, तो ये सब सवाल था कि वो पूछे अल्लाह, तो बोले कि मैं कल जवाब दूंगा, कल जवाब दूंगा, उसके बाद देखा कि जो है वही नहीं आई, आए हमारे सवाल का जवाब दो, वही नहीं, 1 दिन 2 दिन 15 दिन वही नहीं आई, रोज आके बराबर धक्का देते थे हमारे सवाल का जवाब दो, लेकिन मेरे पास वही नहीं है मैं क्या जवाब दूँ, ये बिल्कुल सही वाक्यात है सभी। इसलिए हमारे फुकहा ने लिखा है, कोई ये कहता है कि मैं अल्लाह रसूल को गवाह बना के निकाह करता हूँ तो काफिर हो जाएगा, निकाह भी नहीं होगा, कहाँ है अल्लाह के रसूल को हाजिर नाजिर बनाने वाले, बताओ निकाह में दो गवाह की जरूरत है, अल्लाह तो हाजिर है। वो कह रहा है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल भी हाजिर नाजिर है, दोनों को गवाह बना के मैं निकाह करता हूँ तो निकाह नहीं होगा और वो काफिर हो जाएगा, अल्लाह के रसूल को बढ़ा दिया कि नहीं, हाजिर नाजिर बना दिया अल्लाह के रसूल को, और उसके बाद फिर एक कदम बढ़ा के क्या है मुख्तार कुल नहीं अल्लाह के रसूल, गलत बात, हाजिर नाजिर आलिमुल गैब व शहादत और मुख्तार कुल, ये सब जो है अल्लाह ताला की सिफात है, वो सिफात ला के इनको कर दिया। फिर उसके बाद थोड़ा इसको और भी फैला दिया कि जितने औलिया कराम हैं और तमाम जो अल्लाह के नेक बंदे हैं शोहदा हैं सबको वो करने लगे, सब वो आलिमुल गैब हैं, सब मुख्तार कुल हैं जो चाहे कर सकते हैं। अब उनके अल्फाज ही आप ज़रा गौर करेंगे, बंदा नवाज, बंदे को नवाजने वाला कौन है, हाँ ज़रा गौर करो, ये लफ्ज़ से क्या शरीर टपक रहा है, मालूम झलक रहा नहीं टपक रहा है, बंदा नवाज, गरीब नवाज, गरीब नवाज है वो, अगना वो अखना, ये अल्लाह ताला ही है जो किसी को अमीर बनाता है किसी गरीब बनाता है, दाता गन खजाना देने वाला कौन है, खजाना देने वाला अल्लाह, खजाना देने वाले कोई खजाने वाला नहीं, बीमारों को शिफा देने वाला, दुआओं को सुनने वाला, गौस, गौस के माने क्या, फरियाद को सुनने वाला, फरियाद सुनने वाला अल्लाह, अल्लाह इसका कोई नहीं, या गौस कर रहे हैं या अली पुकार रहे हैं, देखो ये सारी चीज़ें जो है अल्लाह के सिफात में
बुजुर्गों को शरीक कर दिया, उनका दर्जा वहां से वहां बढ़ा दिया, ये गुलू है, ये गुलू है। इससे उम्मतें बर्बाद हो गई। और सबसे असल चीज कहां जो है, ये इंजूर कर रहा है, किसको इंजूर कर रहा है, दीन के बुनियाद देखते कोई इंजूर कर रहा है, ये इस तरह के जो अल्फाज इस्तेमाल किए। और शैतान देखा क्या करना, सबसे बड़ा गुनाह कर छोड़ो, सिर्फ कर छोड़ो, कहते कि नहीं क्या उलस कर दे। ये सब अल्लाह ताला की सिफात हैं, अल्लाह के इख्तियारात हैं, अल्लाह के सिफात में, अल्लाह के इख्तियारात में जो है किसी को शरीक करो बुजुर्गाने दिन को, अल्लाह के पहले अल्लाह को शरीक कर दो। अल्लाह क्यों बोलते जी, गैब के में था बोलते अल्लाह के रसूल को, चलो मारो उसे। ये चलता रहता है। ये गुमराह फिरकों ने जो है इस तरह से जो है जाल बिछा रखा है, अवाम को जो है सही रास्ते पर नहीं देते। वो क्या चला है भाई, ताजिए, शद्दे, पंजे, ताबूत, कोई आज देखिए कि क्या इस्लाम हो सकता है, जरा सोचो। इस्लाम जो है तौहीद का दीन है, ऐसी तौहीद है जिसमें शिर्क का जरा भी जो है क्या शायबा नहीं होना चाहिए। एक आके एक आदमी जो है अल्लाह की तारीफ किया, जो अल्लाह चाहे जो आप चाहे, तू मुझे अल्लाह के बराबर बना दिया ना। सिर्फ ये माशा माशा अल्लाह व माशा माशीत, जो अल्लाह चाहे वो आप चाहे, तू मुझे अल्लाह के बराबर बना दिया ना। माशा अल्लाह सुम्मा अलग जुमला बना, माशा मोहम्मद अलग जुमला बोला, एक सेगे में मिलाने के लिए तैयार नहीं है, मतलब एक सेगे के अंदर मिलाने के लिए अल्लाह के लिए तैयार नहीं है। अरे तू मुझे अल्लाह बराबर बना दिया ना, अल्लाह के लिए बराबर की, अल्लाह के लिए जब सब साहबा कराम बैठ रहे थे, अल्लाह के लिए जाते तो साहबा कराम उठना चाहते थे, लेकिन अल्लाह के लिए मत उठो, उठने नहीं देते, मतलब इतनी ताजीम भी आपने जो गवारा नहीं की आपके लिए उठा जाए, झुकना गवारा नहीं किया किसी के आगे। तो अल्लाह के रसूल ने शिर्क की जितनी चीज़ें थी सब बंद कर दी। अब उसके बाद लोगों को जो है, इन लोगों ने देखा कि जो है जो बुजुर्गों ने दी नहीं, उनका बड़ा मर्तबा है, शोदा का बड़ा मर्तबा है, चलो उनको कुछ तो लगा दो। फिर उसके बाद उनका कारोबार चलना हो, अपने कारोबार को चलाने के लिए सब चीज़ें जो है ईजाद कर रखी। तो इस तरह से दूसरा मर्तबा उसने बात आई थी कि जो है अल्लाह से मोहब्बत करो, अल्लाह की मोहब्बत करो, अहले बैत से मोहब्बत करो, के बाद इतनी ख़त्म हुई। साहबा से मोहब्बत करो, महाजरीन से मोहब्बत करो, अनसार से मोहब्बत करो, अरब से मोहब्बत करो, सबको सबको जो हक देना है वो दिया लग, किसी के हक मत बढ़ाओ, और फिर किसी के मत इतना मत बढ़ाओ कि उसको जो है सबसे बढ़ा दो दूसरों को घटा दो, किसी को बढ़ाने के बाद दूसरों को घटाना पड़ता है आदमी, मालूम है, हद से मत बढ़ाओ। अल्लाह भी फरमा रहे हैं, खुद अपने बारे में फरमाया, ला तुतरूनी कमा अतरतिन नसारा इस इब्न मरियम, उम्मत को फरमाया कि तुम मुझे इस तरह ना बढ़ाओ जैसा कि नसारा ने अपने नबी को बढ़ा दिया। इन्नमा अब्दुहू, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, कूलू अब्दुल्लाह व रसूलू, ये कहा करो अल्लाह के बंदे और रसूल का, ठीक है, हमारा कलमा है, अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलू, हम इस बात की गवाही देते हैं कि अल्लाह से कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं और रसूल, पहले बंदे और रसूल। तो इसमें गड़बड़ करके जो है, और भी मामूली गड़बड़ नहीं है, दीन के बुनियादी अकीदे के साथ गड़बड़ चल रहा होगा, बहुत बड़ी उम्मत जो है हमारी गुमराह हो चुकी है, शिर्क में फंस चुकी है। अब शिर्क के साथ चलने वाले अमल बिदअत के अमल, तो अल्लाह के रसूल के बारे में गड़बड़ हुई, उसके बाद तमाम जो है बुजुर्गान दीन के बारे में गड़बड़ हुई, तो मजारें बनी, उर्स हो रहा है, संदल हो रहा है, और उसके साथ साथ जो है क्या काम हो रहे हैं, एक काम भी दीन के बराबर है, सबसे बड़ा रूस होना था अल्लाह को होना चाहिए था, जरा सोचने की बात है, क्या अल्लाह के बड़े तो कोई इंसान हो सकता है, तमाम इंसानों के अंदर, तमाम अंबिया के अंदर सबसे अफजल था अल्लाह के बड़े, और साहबा कराम तो अपनी जान निछावर करने वाले थे, मालूम कैसा उर्स होता था, जरा गौर करो ठंडी से गौर करो, क्या उर्स होता था, क्या संदल हो सकता था, अगर इसकी इजाजत होती तो क्या संदल होना चाहिए था, फूल कितने पड़ते थे, मैं सुनता हूँ जमीन से लेकर आसमान तक फूल पड़ते थे, वो सब हुआ क्या नहीं हुआ, तो गलत है, जो काम ने अल्लाह के रसूल ने किया ना साहबा कराम ने किया, वो काम दीन का काम नहीं हो सकता, यही बिदअत, शिर्क और बिदअत, दो चीज़ें ऐसी चल रही हैं, उम्मत इसके अंदर ऐसी फंसी हुई है, और लोग वैसी बातें बैठ के लोग फंसा कर रहे हैं, ये बुजुर्गों ने दीन का इतना बुजुर्ग एहतराम किया, अल्लाह के रसूल का उठने लेके तैयार नहीं थे, अल्लाह के रसूल उठाने के लिए तैयार नहीं, साहबा कराम को बैठे रहो, बैठे रहो मत उठो, ये अजमी का तरीका है उठना, ये देखो जरा गौर करने की बात, अल्लाह के रसूल कहाँ तक एहतियात की। तो आपने साफ उम्मत को ये फरमा दिया कि तुम जिस तरह नसारा ने अपने नबी को बढ़ा दिया, देखिए किस कहाँ से पैदा हुए, ये दुआ तो में वही बात अहले किताब के बारे में, नसारा ने देखा कि उनके नबी के कोई बाप नहीं, देखा कि नबी का बाप नहीं तो कौन होना, अल्लाह का बाप, अल्लाह उनका बाप,
अल्लाह के बेटे, ये देखो अब दो अल्लाह का बेटा अल्लाह ही होगा ना। ला तकूलू सलासा, इसलिए तुम ये मत कहो खुदा तीन है, इन तो खैर लकुम, रुक जाओ ऐसी बात कहने से, वरना अल्लाह गजब नाज़िल होगा तुम लोगों पर, ये तुम्हारे हक में बेहतर है। इन्नम अल्लाह इलाहु वाहिद, अल्लाह अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं अल्लाह ताला, सुभानहू अन यकून लहुल वर्द, अल्लाह ताला पाक है उसकी भी औलाद, लहू मा फिस समावात मा फिस ज़मीन, आसमान के सारी चीज़ों का खालिक है, ज़मीन सारी चीज़ों का मालिक है, क्या ज़रूरत है उसको किसी को बेटा बनाने के लिए, सारी चीज़ें उसी की, सब का खालिक। तो उन्होंने अपने नबी को बड़ा दिया, तो ये लोग क्या बोल रहे हैं भैया, उन्होंने बड़ा छोड़े ना, ना खुदा बनाए, खुदा का बेटा बना दिया, अब क्या करना है, हमें खुदा ही बना के छोड़ेंगे, चलो कई को रखेंगे। तो ऐसी ऐसी चीज़ें हमारे लोगों ने अकीदे घड़ लिए कि जो अल्लाह ताला जो अरश पर मुस्तवी था, अरश पर उतर पड़ा बंदरी का मुस्तफ़ा, जो वही जो मुस्तवी था अरश पर उतर पड़ा मंदरी मुस्तफ़ा बनकर, अल्लाह ही बनता है, अल्लाह का कुल वो अल्लाह वहद, अल्लाह अकेला है अहद, नबी सल्लम का एक नाम जो मोहम्मद है, एक नाम अहमद है, अहद और अहमद में एक मीम का पर्दा है, तो अहद यानी अल्लाह ताला मीम का पर्दा उड़ के आता दुनिया के अंदर, तुम पहचाने नहीं हो, हमें पहचानेंगे कौन पहचान, किस तरह लोग गुमराह किया गया है, अरे अल्लाह की ज़ात अलग है, अल्लाह की ज़ात अलग है, देखो कुरान बिल्कुल साफ साफ अल्लाह ताला की सिफात बयान कर, कुल वल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम युलद, उसकी औलाद है ना वो किसी की औलाद है, बेनियाज है अल्लाह ताला, उसका कोई अमसर नहीं, देखिए अल्लाह की औलाद है कि नहीं, किसकी औलाद थे कि नहीं, अब्दुल्लाह के बेटे, अब्दुल मुत्तलिब के पोते, इतना लंबा सिलसिला है आपका, फिर उसके बाद जो औलाद आपकी हुई फातिमा ज़हरा से, बहुत सारी औलाद हुई जो मर गई, जो तीन बेटे थे उनकी औलाद नहीं चली, फातिमा ज़हरा से औलाद चली, कहा कि हज़रत हसन ने कहा कि मेरे बेटे के अलग में, मालूम हसन हुसैन को अपने बेटे का अलग से, तो अल्लाह के बारे में ये कर दिया। और उसके बाद जो है देखा कि जो है एक आदमी देखा इस्लाम का जो है सैलाब, इस्लाम जो है सैलाब रमा की तरह फैल रहा है, किस तरह रोकना चाहिए उसको, बाहर से नहीं कर सकते हम लोग मुकाबला नहीं कर सकते, अंदर से जाओ घुस जाओ, एक यहूदी आदमी अब्दुल्ला बिन सबा वो घुस गया, घुस के उसने देखा क्या करना चाहिए, वही गुलू का किसको देखा, उमर सिद्दीक खलीफा बने, उसके बाद जो है उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बने, उस्मान बने, तो देखता था वो क्या करना चाहिए, ये अली कैसा नहीं बने खलीफा पहले, बस फजाइल शुरू कर दिए बयान करने, कौन इनकार कर सकता है, उनके फजाइल अपनी जगह, इनके फजाइल अपनी जगह, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की फजाइल अपनी जगह, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की फजाइल अपनी जगह, हज़रत उस्मान की फजाइल अपनी जगह, हज़रत अली की फजाइल अपनी जगह, हर एक मकाम अल्लाह के रसूल ने दिया था दीन ने, मालूम सही मुस्लिम की हदीस है, सही मुस्लिम की अल्लाह के रसूल ने फरमाया, हज़रत आयशा से फरमाया, क़ाल ली रसूल सल्लम, उदी ली अबा बकरिन अबा की बहा की, आयशा रसूल फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल ने मुझसे कहा कि तेरे बाप को बोला, तेरे भाई को बोला, आई अन अक्तुब किताबन ला यतमन्नी मुतमन्निन, ला मैं किताब लिखा दूँ एक, कोई भी जो है ख्वाहिश करने वाला मेरे बाद खलीफा बनने की उसको न बन सके। फिर आपने सोचा अल्लाह के रसूल ने, अल्लाह के फिर सोचा, और दूसरा जुमला हदीस का है, फरमा रहे हैं कि ला या बल्लाहु बल्लुन इल्ला अबा बकरिन, अल्लाह और ईमान वाले सिवाय अबू बकर किसी खिलाफ को बोलने के लिए छोड़ दिया, सही मुस्लिम की हदीस, इससे साफ मालूम होता है अल्लाह के रसूल जो लिखाना चाहते थे वसीयत वो अबू बकर की खिलाफत की, जरा गौर करें आप, लिखाना चाह रहे थे कहते हैं तुम्हारा सलाह तो बोले कि अल्लाह के रसूल आप बीमार हैं, अल्लाह के रसूल मत लिखाओ, अफसाना कर लिया, तो फिर अल्लाह ने फिर चार दिन थे ना उसके बाद, और चार दिन अल्लाह के रसूल लिखाने वाले थे, इन्होंने रोक दिया, कौन उमर रसूल ने रोक दिया, ओए उमर पर इल्ज़ाम, उमर को जो है लानत, उमर को जो है लान, रात दिन कर रहे लोग, कहना चाहते तुम लोग उमर ने रोक दिया, दूसरे लोग थे नहीं क्या, अल्लाह के रसूल की तबीयत नासाज थी, लाओ भाई मैं लिखा दूंगा बोले, फिर उसके बाद जो कुछ देर बाद बोले नहीं नहीं हुई क्या, अल्लाह ला या बल्लाहु बल मोमिनून इल्ला अबा बकर, ईमान वाले और अल्लाह सिवाय अबू बकर किसी खिलाफ तो कबूल नहीं करेंगे, बस छोड़ दे, नमाज में आपने आगे बढ़ा दिया। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला क्या कहते हैं, हमारे सबसे आला और अफजल अमल के लिए आपने अबू बकर को आगे किया, तो हमने पूरे मामलात के लिए
दुनिया का मामला खिलाफत, उसके लिए हमने उनको खलीफा बना दिया। कौन कर रहे हैं? हजरत अली रज़ी खुद कह रहे हैं। अली रज़ी तुम के एक बेटे थे मोहम्मद बिन हनीफा, मोहम्मद बिन हनीफ, जंगनामे मोहम्मद हनीफ की किताब है ना, लोग पढ़ते रहते हैं। तो कहते हैं कि अन मोहम्मद बिन हनीफ साल, तो अभी मैंने अपने बाप से पूछा अय्युन्नास खैर बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाप को पूछ रहे हैं अब्बा नबी सल्लम के बाद सबसे अफजल कौन है? बाप को पूछ रहे हैं सही बुखारी के दिशा ये अय्युन्नास खैर बाद नबी सल्लम, नबी सल्लम के बाद कौन सा सबसे अफजल इंसान है? तो फौरन अली ने फरमाया काल अबू बकर। फिर पूछा कि सुम्मा मन, उसके बाद कौन है? कहा उमर। अरे तो बोले उमर के नाम लीजिए। फिर इन्होंने डर गए, उन्होंने किसका लेते हैं? उस्मान का नाम दिया। फ़खशीतु मोहम्मद बिन हनीफ कह रहे हैं कि फिर उसके बाद शायद वो उस्मान का नाम ले, मैंने कहा सुमान तक, उसके बाद आप ही नहीं। नहीं नहीं मैं नहीं हूँ, मैं नहीं हूँ, अना रजुल मिल मुस्लिम, मैं मुसलमानों के एक आदमी हूँ। सही बुखारी के दिन क्या फरमा रहे हैं देखो, अली रज़ी अल्लाह तआला कह रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो है सबसे अफजल इंसान था अबू बकर, उसके बाद उमर। फिर उनके बेटे खुद रुक गए वहाँ से, कहें उस्मान का नाम लेंगे, बोल के फौरन कहा किसके बाद आप ही नहीं, मैं ही नहीं हूँ, मैं मुसलमानों की आम मुसलमान, आम मुसलमान ठीक। गौर करने की बात, फ़ज़ाइल बयान नहीं करना, सिर्फ मैं बयान रहा हूँ कि जो है दीन ने अबू बकर को क्या मकाम दिया। अल्लाह ने फरमाया कि जो है सहाबा कराम के बदल 6,000 हदीसें, कंज़ुल उमान जो हदीस की किताब है, सहाबा कराम के फ़ज़ाइल 6,000 हदीसें, क्या बयान कर सकता हूँ आपके सामने। अंबिया के बाद सारी उम्मत में अफजल है तो अबू बकर रज़ी अल्लाह, उसके बाद है तो उमर रज़ी अल्लाह, उसके बाद है तो उस्मान रज़ी अल्लाह, उसके बाद अली। जो खिलाफत की तरतीब इसी फजीलत का था। अब उसने जो अब्दुल्ला बिन सबा घुसाया था, देखा क्या करना कैसा बड़ा, तो फजाइल इन्हों दामाद हैं इनके, उन्हों कैसा नहीं हुए पहले इन कुछ मिलना था, बस आज फौरन नहीं किया हुआ, आहिस्ता आहिस्ता देख कर कुछ लोगों को देखा, नए नए लोगों को देखा, फिर जो है फितना उठाया, जो फितना उठा उस्मान रज़ी अल्लाह की शहादत जो भी, ये खलीफा वक्त को घर में घेर कर आपके घर का मुआसर करके शहीद कर दिया गया। किसी मजलूम ख्याल में चीज हो रही है माला, अरे एक इशारा करते तो इनके परसे उड़ जाते, दो तीन सौ लोग थे, क्या देर थी, बस एक इशारा कर दो, बस सारे सहाबा कराम मौजूद थे, जाते देखे देखे अमीर मोमिनीन आप जरा इशारा करें, मेरे लिए कोई तलवार नहीं उठाओ, देखो मेरे लिए कोई तलवार उठे, मेरा मेरे पर एहसान नहीं होगा, अगर तुम मेरी बात मानना चाहते हो तुम तलवार ना उठाओ, बस मुझे छोड़ दो। देखिए क्या उनका खलीफा का, खलीफा राशिद जिसको कहते हैं वो रोल अदा किया उन्होंने, अपने लिए किसी की किसी को जो खून बहाना दौरा नहीं किया, मतलब ये उस्मान रज़ी अल्लाह तआला, उनकी शहादत हो गई, अली रज़ी अल्लाह तआला बन गए। फिर उसके बाद ये गुरु जो अब्दुल्ला बिन सबा का था, इधर भी लड़ता था तो लड़ा, दोनों तरफ लड़ाता था, मान लो ये जो अब्दुल्ला बिन सबा यहूदी था, कहाँ लड़ रहा है? इधर से हजरत आयशा से अली से लड़ा रहा है, हजरत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला से लड़ा रहा है, अली से लड़ा रहा है, दो जंगे भी मालूम है, जंगे जमल जंगे सिफिन, कौन थे? इधर भी सहाबा कराम उधर भी सहाबा कराम, दोनों भी हक पर हैं, दोनों भी इश्तिहाद कर रहे हैं, ये समझ रहे कि हम हक पर हैं, वो समझ रहे कि वो हक पर हैं, दोनों हक कैसा हो सकते हैं? इश्तिहाद की बुनियाद पर, एक का इश्तिहाद सही है एक इश्तिहाद गलत, दोनों भी हक पर कैसे हो सकते हैं आप बोलेंगे, तो जो है ये समझ रहे कि हम हक पर हैं, वो समझ रहे कि वो हक पर हैं। तो ये सहाबा कराम के मुशाजरत के थे, इसके बारे में हमको कलाम नहीं करना है, सिर्फ वाक्य बयान कर रहा हूँ आपके सामने। तो हजरत अली को पढ़ाता चला गया, अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, قال لي رسول الله ان علي رضي الله تعالى عنه قال لي وسلم ان فيك مثل عيسى ابن مريم, कहा कि जो है ए अली तेरी मिसाल तो जो है ईसा इब्न मरियम की तरह है। ईसा अलैहि सलाम को क्या किया लोगों ने, उतना बढ़ा दिया था, किसी ने बढ़ा दिया था? ईसाइयों ने। और यहूदियों ने क्या कहा, अरे ये तो जाने का बेटा नौज बिल्ला। देखिए ईसा अलैहि सलाम के बारे में यहूदियों क्या नजरिया मालूम है, जानिया के बेटे थे तुम मालूम, और ईसा नसरा ने क्या किया, उनको अल्लाह का बेटा बना दिया। देखो दो इंतिया पसंद है, एक इनको ये घटा रहा है एक इतना बढ़ा रहा है, तो अल्लाह ने बना दिया अली तेरी मिसाल तो ईसा बिन मरियम की तरह है ना। अब गज़वतुल यहूद, यहूद ने उनसे दुश्मनी की, बहत तू उम्महू उनकी माँ पर इल्ज़ाम लगाया यहूद ने, फिर आगे फरमाते अहब्बतुन नसारा नसारा ने मोहब्बत की, वह अनजलू
بِمَنْزِلَةٍ لَيْسَ لَهُ مِنْهُ, اور نصرانی ان سے محبت کی عیسیٰ علیہ السلام سے اور ان کو وہ منزل, وہ مقام عطا فرمائے جو اللہ نے دیا تھا, خدا کا بیٹا بنا دیا. اب آگے حل کریں, حلق فی رجلانی, دو قسم کے آدمی میرے بارے میں ہلاک ہونے والے ہیں. حلق ہلاک ہو گئے, یہ حلی کو نہیں فرمایا, حلق ہلاک ہو گئے دو آدمی. محب مفرط یقرضنی ما لیس فی, ایک وہ آدمی ہے جو میری حد سے زیادہ محبت کرنے والا ہے, مجھ میں وہ چیز ثابت کرے گا جو میرے کے اندر نہیں. کیا بنایا ان کو؟ سب سے افضل بنا دیا, سب سے افضل بنا دیا ان کو, وہ کیا ان کے وہ صفات, وہ صفات ان کو اتنا بڑا دیا حضرت علی کو, خدا بنا دیا. معلوم ہے ان کے جو فرقے ہیں شیعوں کے فرقوں نے ان کو کیا بنا دیا, 40-50 ان کی 25-30 فرقے ہیں معلوم ہے شیعوں کے, ایک فرقہ سمجھ, ایک نہیں ہے بہت سارے فرقے ہیں. علی کو جو وہ مقام عطا فرما دیا. حلق فی رجلانی, دو قسم کے آدمی میرے بارے میں ہلاک ہونے والے ہیں, محب مفرط حد سے زیادہ محبت کرنے والا ہے وہ جو ہے مجھ میں, یقرضنی ما لیس فی, وہ صفات مجھ کو مجھ طرف منسوب کرے گا جو میرے اندر نہیں, ہلاک ہو جائے گا. پھر فرمایا اور جو آدمی مجھ سے دشمنی کرنے والا ہے, مبغض یحمل شنانی ان یبھتنی, اور مجھ پر جو ہے میری دشمنی کرنے والا ہے, میری دشمنی ان کو الزامات لگانے پر مجبور کرے. تو ایک فرقہ تھا خوارج کا, اس نے کہا کہ آپ کافی نہیں, ہٹ جاؤ, ہم آپ کو قتل کریں گے. دیکھو علی رضی اللہ تعالیٰ بول رہا ہے کافر نہیں, تمام صحابہ کرام کافر بول رہا ہے ایک فرقہ, دیکھ رہے ہیں آپ, تمام صحابہ کرام کافر ہوتے ہیں تو ہم کبھی مسلمان ہو سکتے ہیں بتائیے. صحابہ کرام اگر کافر ہو گئے ہیں تو ہم کبھی ایمان ہو سکتے ہیں بتائیے. تو یہ جو فرقہ ہے غلو کرنے کی وجہ سے دین سے بھٹک گیا. پھر اس کے بعد جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے فضائل موجود ہیں, حضرت علی رضی اللہ اعلان جو ہے آپ کی بیعت قبول کرتے ہیں, تمام کام آپ سے مل کر کرتے ہیں, اس طرح سے ابو عمر رضی اللہ کا دور آتا ہے وہاں بھی کام کرتے ہیں, عثمان کی خلافت ہوتی ہے اس وقت کام کرتے ہیں, پھر چوتھے خلیفہ آپ بن جاتے ہیں. ان کو شہید کرنے والے یہی لوگ ہیں جو آپ سے دشمنی کرنے والے ہیں. دیکھو چوتھے خلیفہ کو شہید کر دیا, کہا کہ آپ کا کریں, کس طرح سے غلو کرنے کی وجہ سے ایک نے ان کو وہاں بڑھا دیا, ایک نے ان کو گھٹا دیا, ایک نے کافر کہا, ایک نے کہا کہ آپ تو آپ پہلے خلیفہ ہیں, آپ ہونا چاہیے تھا, اور یہ جو تینوں خلیفہ ہیں سب ظالم ہیں غاصب ہیں کافر ہیں. یہ لکھا کیسا, ادھر غلو ادھر ہو رہا ہے, ایکسٹریمس انگلش کے لفظ سے ایکسٹریمزم, حد سے بڑھ جانا, بڑھایا تو وہ بڑھا دیا, گھٹایا تو یہ گھٹا دیا. تو ہمارا دین اس سے پاک ہے, یہی جو ہے اہل کتاب کی گمراہی کا سبب بنا اور یہی ہماری گمراہی کا سبب بنا ہے. تو بہت سارے فرقوں نے دین کے جو حدود ہیں اس کے اندر جو ہے محدود نہیں رہے, حدود سے پھلانگ گئے, اور پھر جو ہے صحابہ کرام کے بارے میں, اللہ کے رسول کے بارے میں, دین کے اعمال کے بارے میں, عقائد کے بارے میں بہت ساری چیزیں جو ہے غلو والی داخل کر دیں اور دین کی شکل بگڑ گئی. آپ ذرا کنڈلی سے غور کیجئے, اللہ کے لیے تو فرما رہے ہیں کہ جو ہے صحابہ سے محبت کرو, تم صحابہ کو گالیاں دیتے ہو, تو کیا معلوم کیا علی کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جو ہے صحابہ کرام گالیاں دی جائیں؟ کیا علی کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ صحابہ کرام گالیاں دی جائیں؟ یا علی کی محبت کا دم بھرنے والے صحابہ کو گالیاں دے کر ٹھنڈا نہیں لیتے مانو؟ تبرا یہ دین کا جز ہے ان کی. جو غلط قسم کا روافظ کا جو فرقہ ہے, شیعوں کا جو فرقہ ہے, تبرا صحابہ کرام کو گالیاں دینا ان کے دین کا جز ہے, معلوم ہے؟ لعنت بر ابو بکر, نعوذ باللہ, لعنت بر عمر, لعنت بر عثمان, اللہ لعنت گالا دیتے ہیں صاحب. اس لیے ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ دونوں کی خلافت, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت اور عمر کی خلافت قرآن سے احادیث سے ثابت, پوری امت کا اجماع ہے, تو ان کی خلافت کا انکار کرنے والے لوگ کافر, ثابت خلافت, اجماع ہو چکا خلافت پر, دونوں کی خلافت پر, دونوں کے فضائل اتنے زیادہ ہیں. معلوم اب فضائل بیان کرنے کا وقت نہیں, اتنے فضائل ہیں, 6000 حدیثیں ان کے بارے میں, فضائل کے بارے میں تمام صحابہ کیا. تو اس کے بعد جو ہے پھر جو فضیلت حضرت علی کو دی انہوں نے ایک فرقے نے دی, پھر ان کو ہی بنا دیا کہ پنجر سے پاک, یہی پانچ لوگ ہیں جو پاک جتن ہیں, باقی سب ناجز, سب گمراہ ہو گئے تھے, بول رہے ہیں تمام صحابہ گمراہ ہو گئے تھے سوائے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے, اور دو تین آدمی جو ان کے ساتھ تھے, سلمان فارسی اور دو تین آدمی. دیکھو ایسا ہو سکتا ہے کہ کتنے افسوس کی بات, صحابہ کرام پر یہ الزام کہ سارے صحابہ کرام دین سے پھر گئے تھے,
फिर आयशा रजी अल्लाह वो मुर्तद हो गई थी ना उस बिल्ला आयशा रजी अल्लाह अजवाज मुतरात के फजाइल पूरा बाबा है माला अल्लाह के फरमा कि तू दुनिया में और आखिरत में मेरी बीवी है। हजरत आयशा के बारे में कुरान की 10 आयतें नाज़िल हुई मालूम है उनकी बरात के बारे में। खुशी की बात अल्लाह वो हमेशा पढ़ी जाने वाली किताब है कुरान जो हमेशा पढ़ी जाने वाली किताब है हजरत आयशा के फजाइल कुरान के अंदर आए। सब हजरत आयशा कहती है कि मुझे नहीं मालूम कि अल्लाह ताला भाई किधर से जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं दूर करेगा लेकिन मुझे नहीं मालूम कि अल्लाह ताला के पास मेरा ये मकाम है। मेरे लिए कुरान में आयतें नाज़िल होंगी और क़यामत तक पढ़ी जाएंगी। अल्लाह कहते हैं कि जो है मैं किसी के बिस्तर पर नहीं होता वही नहीं आती लेकिन तेरे बिस्तर पर होता हूँ तेरे पहलू में होता हूँ सब वही आती। ये मकाम है आयशा। आयशा रज़ी अल्लाह ताला को कह रहे हैं कि मुर्तद हो गई थी काफिर हो गई थी कुछ लोगों ने ज़िना का इल्ज़ाम लगा दिया। देखो अल्लाह के रसूल की वजह से हो सकती मुर्तद हो सकती है नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो देखो इंतहा पसंदी बता रहा हूँ किस तरह से सहाबा कराम को और जो है अज़वाज मुतहरात को इन लोगों ने कर दिया तो इसलिए दीन से भटक गए। दीन जो है एतदाल चाहता है जिसको जो मकाम दिया गया वो मकाम दो। अब उसके बाद जो है अली के बाद जो उनके ख़ानदान वालों को बढ़ा दिया इमाम हसन हुसैन को बढ़ा दिया इतना शहादत भी बिलाशुबा हम ये इकरार करते हैं कि बहुत बड़ा दर्दनाक वाक़ पेश आया करबला के अंदर। इससे भी दर्दनाक वाक़ पेश है सबसे पहले एक खातून सुमैया लौंडी थी उसका अबू जहल ने माल कत्ल किया। सबसे पहले शहीद होने वाले खातून ये है भाई कभी सोचा उसके बारे में। जंग उहुद के अंदर जो है 70 सहाबा कराम शहीद हुए थे मालूम है और अल्लाह के रसूल के चचा हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु शहादत भी आपने फरमाया असदुल्लाही व असद रसूली सैयदुश्शुहदा हदीस के अल्फाज़ ये जो बोल रहा हूँ मैं सैयदुश्शुहदा सारे शहीदों के सरदार हमज़तु इब्ने अब्दुल मुतल्लिब अब्दुल मुतल्लिब के बेटे सैयदों के सरदार हैं। अल्लाह के रसूल हैं अल्लाह के शेर हैं अल्लाह के रसूल के शेर हैं कभी रोया आपने। 70 सहाबा कराम शहीद थे सारे लोग रो रहे थे तो हमजा के रोने वाला कौन था लगभग हमजा के रोने वाला कौन है तो कहा लगभग हम रोएंगे उसके लिए कोई रोने वाला नहीं था ना। अक्सर अंसार के सहाबा कराम शहीद हुए थे थोड़े महाजरीन हुए थे ज़्यादा से ज़्यादा अंसार के लोग रहे थे मदीने के आ गए जंग के भूत के बाद आ गए सब लोग जो है अफसोस रो रहे थे मातम कर रहे थे तो बोले कि अल्लाह के हमजा के लिए कोई रोने वाला है मैं हम रोएंगे अल्लाह के आप बोल रहे ये अल्लाह के फरमाया था मालूम। अज़ल व कारा कबीले थे बनी सुलेम थे आके बोले अल्लाह के रसूल वहाँ जो है सब लोग जो है इस्लाम कबूल करना चाहते हैं आप उनको भेज दीजिए कुर्रा को कारियों को भेज दीजिए तो अल्लाह के रसूल जो असहाबे सफा थे 70 को भेज दिया था मान 70 कुर्रा थे ऐसे नेक जो है लोग थे असहाबे सफा तो सबको उन लोगों ने जो बिल्कुल जो है लक ख़त्म कर दिया अज़ल व कारा कबीलों ने। उमर बिन तुफैल ने जो है सबको जो है कत्ल कर दिया एक साहबी दौड़कर भागकर आ गए थे आके रिपोर्ट किया अल्लाह के रसूल इतना दुख हुआ अल्लाह के रसूल को तो हजरत अनस कहते हैं कि मैंने इतना गमगीन अल्लाह को कभी नहीं देखा था। एक महीना भर उनके लिए बद्दुआ किया अल्लाह के रसूल नमाज के अंदर मालूम एक महीना भर कभी बद्दुआ किया अल्लाह के रसूल मालूम कितना दुख होगा अल्लाह के रसूल को हर नमाज के अंदर। एक आता है सिर्फ सुबह की नमाज में आता है और दूसरी जगह आता है कि तमाम नमाजों के अंदर आप दुआ कुनूत पढ़ते रहे पूरी तनाजला पढ़ते रहे किसी बद्दुआ के लिए कभी आपने उनको याद किया देरे मऊना के 70 को आपने याद किया हजरत हमजा को याद किया 14 को आपने याद किया सुमैया को आपने याद किया फिर हमारे खलीफे दुअम अमीर मोमिनीन उमर खत्ताब को जो है नमाज के वक्त जो है एक फारसी गुलाम ने जो है छुरा भाग के जो है ख़त्म कत्ल कर दिया शहीद हो गए कभी उनको याद किया क्या मकाम उनका है। अल्लाह ने फरमाते मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होते रज़ी अल्लाह तआला उनको याद किया। उस्मान रज़ी अल्लाह तआला खलीफे वक्त हैं बलबाइयों ने घेर कर जो है आपके घर को जो है पानी से महरूम कर दिया नमाज पढ़ने से महरूम कर दिया आपको शहीद हुई आपने उनको याद किया उस याद आ रहे शोदा है बरकरार करवाला याद आ रहे हम किसकी चाल है ये सीओ की चाल है सब भूल गए आप इन लोगों को इतने शोदाओं का आप भूल गए क्या बताइए। जेंगे मोता कैसे कैसे सहाबा कराम शहीद अल्लाह के रसूल की आंखों से जा रहे थे बोल रहे थे अल्लाह के रसूल अल्लाह ताला नक्शा दिखा रहा था अब्दुल्लाह बिन रवा शहीद हो गए फलां शहीद हो गए अल्लाह के लिए एक सहाबी का नाम रहे जैद बिन हारिसा शहीद हो गए फलां शहीद है अल्लाह के बोले अब जो है तलवार उठाई है अल्लाह की तलवारों में से एक ने तलवार उठाई है खालिद बिन वलीद बैठे हुए अल्लाह ताला आपको दिखा रहा था गैब की चीज़ें अल्लाह ताला दिखा सकता है नबी को एक एक सहाबी का नाम लेते हैं फलां शहीद हो गए फलां शहीद हो गए फलां शहीद हो गए आपकी आंखों से आप जल्दी अलग मालो कभी उनको याद किया आप सिर्फ याद आ रहे हैं तो करबला के शोदा हम उनके दुश्मन नहीं हम उनकी औलाद हैं हम उनके दुश्मन नहीं हैं लेकिन सबको क्यों भुला दिया आपने क्यों की चाल है बस और क्या है बस यूँ हसन याद करो बाकी लोग भूल जाओ
और उनको याद करो, इन पर उनको जो लानत करो। ये बात झूठ नहीं कर रहा हूँ, बिल्कुल अभी मौजूद है, अभी जो लोग उनको याद करने वाले हैं, अली का नाम लेने वाले, हसन हुसैन वाले, सहाबा कराम पर लानतान कर, उनके मजलिसों में तबर्रा होता। मन सब्बला असहाबी, सुनो अच्छी तरह से, जिसने मेरी किसी साहबी को बुरा भला कहा, फलाही लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासि अजमईन, जिसने मेरी किसी भी साहबी को बुरा भला कहा उस पर अल्लाह की लानत है, सारे फरिश्तों की लानत, सारे इंसानों की लानत है, अल्लाह उसका फर्ज भी कबूल नहीं करे, उसका नफिल भी कबूल नहीं करे। मलून फिरका, हमारे उलमा ने लिखा है इनके कुफर पर इजमा हो चुका है, ये पहले हमारे कुरान को नहीं मानते, मालूम बस खुद सही खत्म हो गया, और क्या लगा। आज हमारे पास कुरान एक आयत पर आप इनकार करेंगे तो काफिर हो जाएंगे, मालूम कि कुरान को नहीं मानते, बोले कि तुम्हारा असल कुरान नहीं है, हमारे पास असल कुरान कहाँ है, तुम्हारा कुरान उनके पास भी नहीं है, 40 पारों वाला कुरान है। कितने बेवकूफ लोग हैं, कुरान पारों में नाजिल नहीं हुआ है, कुरान सूरतों में नाजिल हुआ है, देख इनकी जहालत। तो हम जो है किस तरह से, वो तो उनके सारे उनकी हरकतें सब कुफ्र की हरकतें, शिर्क की हरकतें, बिदात की हरकतें, उनके ताजिए पंजे शद्दे ये सुनने का काम नहीं है, अहले सुन्नत वल जमात का काम नहीं है। सहाबा कराम का दौर, शहादत का वाक्या पेश आया था 60 हिजरी के अंदर, 62 हिजरी के अंदर, 120 हिजरी तक सहाबा कराम थे, किसी ने किया है काम, किसी ने मातम किया? हजरत हुसैन करें, अपनी बीवी से करें, अपने बच्चों से, मैं मेरे शहादत के बाद तुम मातम मत करो। देखो हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की वसीयत क्या थी ज़ैनब से, खबरदार मेरे मरने के बाद तुम मातम नहीं कर रहा है, तुम लोग मातम कर रहे हो, क्या बेवकूफ़ आदमी हो तुम लोग, अल्लाह के लिए फरमाया मातम मत करो किसी का, कोई आदमी मर जाए तो 3 दिन ज़्यादा गम नहीं करना, कितनी बात है 3 दिन इजाज़त दी गई, और वो भी जिस तरह से सीना को भी करना, चीखना चिल्लाना पलाना, काले कपड़े पहनना, ये दीन है ही नहीं, ये दीन हमारा है नहीं है, बस इस्लाम वाला दीन नहीं है, अहले सुन्नत का दीन नहीं है, बस किसी और का दीन होता हो सकता है। किस तरह हम लोग दीवाने बने उनके पीछे, देखो सुन्नी कहलाने वालों को कह रहा हूँ मैं, कहाँ भूल गए तुम अपनी सुन्नियत को, किसके काम कर रहे हैं सब, राफिजों के काम कर रहे हैं, चद्दे बटाना, ताजी बटाना, पंजे बटाना, नाचना, और हाल आना, हाल क्या है शैतान है मालूम है ना, फिर उन्होंने पिरा तो जी उनके आग में कूदता है, आग में कूदता कौन, इंसान कूद सकता है आदमी, शैतान आता है उसको, शैतान आग से बनाए आग में तो कुछ नहीं होता, इसमें क्या सब उन्हें आग में कूदते जी लोग बोलो, आग में कूदने वाला शैतान नहीं हो सकता, इंसान नहीं हो सकता, मान लो उससे गैब की बातें पूछे, सब तमाम शिर्क के कुफ्र के काम कर रहे, शिर्क बिदात के कामों का जो है एक मजमुआ है जो सब लोग हम करते हैं, बहुत अफसोस की बात है। याद हुसैन से लेकर जो काम हो रहा है सब जो सुनी हुए काम नहीं याद रखो, सिर्फ याद हुसैन याद रही, याद अबू बकर क्यों नहीं आई आपको, याद उमर क्यों नहीं आई, याद हुसैन, याद उस्मान क्यों नहीं आई, शोदा उहद की याद क्यों नहीं है तुमको, जरा सोचने की बात है। सब शियों के अकीदे फैले हुए हमारे अंदर, बिदात के अकीदे फैले हुए, शिर्क के अकीदे फैले हुए, अरे भाई तुम ताजी बटा रहा हो तो गणपति क्यों नहीं बटाते, मैं कहता हूँ गणपति बटाओ, बस हिंदू मुस्लिम भाई भाई बन जाएंगे, बस के बाद क्या भी नहीं रहेगा उसका। उनको बिठाया जाता है, उनको जो उठाया जाता है, उनके आगे नजरें मांगी जाती हैं, उनके चढ़ावे चढ़ाए जाते हैं, मन्नतें मांगी जाती हैं, सज्दे किए जाते हैं, क्या क्या करें लोग, सब सिर्फ के काम है, इस्लाम बर्दाश्त नहीं कर सकता। ताइफ का कबीला इस्लाम कबूल किया, कहा कि अल्लाह के रसूल हमारे पास मनात नाम का जो बुत है उसको 3 साल की इजाज़त, नहीं नहीं 3 साल नहीं देंगे, एक साल भी नहीं, फौरन का जाओ उसको तोड़ दो बस। फौरन तोड़ दिया गया उसको, इस्लाम जो है बुत परस्ती को, हम बुत परस्ती करें, खुली बुत परस्ती करें हम लोग। मैंने आपको बस ये खबरदार किया है कि हम क्या कर रहे हैं, जरा सोचो क्या ये हमारा दीन इसकी इजाज़त देता है, क्या बात है, हमारा दीन बिल्कुल याद है, शिर्क के काम कर रहे हैं, बिदात के काम कर रहे हैं, हमारा अकीदा छुट गया है, और सब जो है गैर जो है जो फिरका जिसको हमारे उलमा ने काफिर करार दिया है, शियों का फतह वालमगीर बोल रहा हूँ मैं अपने दिल से क्या बोल सकता हूँ, किसी काफिर क्या बोलने की हमारी हिम्मत है, फतह वालमगीर उठा कर देखो, बिल इत्तेफाक के लोग काफिर हैं, उनके अमल हम लोग कर रहे हैं, इनके अमल करके हम कब नजात पा सकते हैं। तो दीन में गुलू मत करो, दीन ने जो हदूद मुकर उसके अंदर रहो, अल्लाह ताला मुझे आप लोगों को गुलू से बचकर दीन को कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।